क्या आप गेमिंग पीसी बनाना चाहते हैं और उसमें GTA 5, Assassin's Creed Origin जैसे हैवी गेम्स चलाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। हाय गाइस, मैं हूं आदर्श और आपका स्वागत है मेरे चैनल आदर्श इन्फोटेक आइडियाज। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर 20,000 और कौन कौन सी आइटम की आपको ज़रूरत पड़ेगी जिससे आप हैवी गेम्स GTA 5 चला पाएँ। सबसे पहला आइटम है अपना पावर सप्लाई। मैंने पावर सप्लाई चूज़ किया है कोसैर का VS 450 वाट का पावर सप्लाई। ये बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई, ये सपोर्ट करता है हाई ग्राफिक कार्ड को और इसकी प्राइस है 2300, जैसे आप इसकी पिक्चर स्क्रीन में देख सकते हैं। अब आते हैं अपन नेक्स्ट आइटम में। नेक्स्ट आइटम है अपना कैबिनेट। मैंने कैबिनेट चूज़ किया है BBC हैवी गेमिंग कैबिनेट विथ USB 3.0 विदाउट पावर सप्लाई। ये बहुत ही अच्छा कैबिनेट है और इसकी प्राइस है 1800, जैसे आप इसकी इमेज स्क्रीन में देख सकते हैं। नेक्स्ट आइटम है अपना PC का मेन पार्ट जो कि है मदरबोर्ड। मैंने मदरबोर्ड चूज़ किया है गीगाबाइट GA-H11OM S2 सॉकेट LGA 1151 मदरबोर्ड ब्लैक। यह बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड, इसकी प्राइस है 4000 रुपीज़ से बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। नेक्स्ट आइटम है अपना प्रोसेसर और CPU। मैंने बहुत सोच समझ के एक CPU बजट में डिसाइड किया है और उसका नाम है इंटेल प्लेटिनम G4400 स्काईलेक डुअल कोर 3.3 GHz डेस्कटॉप प्रोसेसर। ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है और इसकी प्राइस है 3600। ये थोड़ी महंगा है लेकिन ये बहुत अच्छा वर्क करता है, जैसे आप इसकी इमेज स्क्रीन में देख पा रहे हैं। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट आइटम में। नेक्स्ट आइटम है अपना CPU फैन। मैंने CPU फैन चूज़ किया है इंटेल ओरिजिनल हीट सिंक फैन कूलर E97379 001 फॉर सॉकेट LGA 1155। ये बहुत ही अच्छा CPU कूलर है, जैसे हमारा इंटेल का प्लेटिनम जो है लैग ना करे अपना PC, इसलिए मैंने ये वाला इंटेल का फ़ैन चूज़ किया है। ये अमेज़ॉन में 3000 रुपीज़ का है लेकिन अभी ऑफ़र में मेरे को 300 रुपीज़ में मिल रहा है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट आइटम में। नेक्स्ट आइटम है अपना रैम। मैंने रैम चूज़ किया है हाइनेक्स का DDR2 2GB रैम की 2 चिप। मैंने 2 चिप इसलिए चूज़ किए हैं कि एक चिप 2GB रैम की है तो 2 चिप हो जाएंगी 4GB रैम, जिससे मेरा PC 4GB रैम हो जाएगा। एक चिप मतलब 2GB रैम की एक चिप मेरे को 500 रुपीज़ की मिलेगी, इसलिए 2 चिप मेरे को 1000 रुपीज़ की मिलेगी। अब आते हैं अपन नेक्स्ट आइटम में। नेक्स्ट आइटम है अपना हार्ड डिस्क मैंने चूज़ की है सीगेट की SATA इंटरनल हार्ड डिस्क 500 GB स्टोरेज कैपेसिटी। ये बहुत ही अच्छी हार्ड ड्राइव है। ये इसकी कॉस्ट आपको पड़ेगी अमेज़ॉन में 1500 रुपीज़ की, जैसे आप इसकी इमेज स्क्रीन में देख सकते हैं। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट आइटम में। नेक्स्ट आइटम है अपना गेमिंग PC का मेन पार्ट जो कि है ग्राफिक कार्ड। मैंने ग्राफिक कार्ड बहुत सोच समझ के चूज़ की है गीगाबाइट G4 GT 1030GB N1035GL 2GB रैम ग्राफिक कार्ड। ये बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है। इसकी MRP आपको अमेज़ॉन में 5500 है, जैसे आप इसकी इमेज स्क्रीन में देख सकते हैं। अब चलते हैं टोटल की ओर। पावर सप्लाई 2300, कैबिनेट 1800, मदरबोर्ड 4000, प्रोसेसर 3600, CPU फैन 300, रैम 1000, हार्ड डिस्क 1500 GB 5500। टोटल करते हैं। टोटल है अपना 20,000 रुपीज़। अब इसे 20,000 से माइनस करते हैं तो ये सिंपल आंसर है, अपना मनी लेफ्ट है 0 रुपीज़। जैसे आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इस बेल आइकन को भी दबाएं। और ये देखिए अंडरटेकर ने ब्रॉक लेसनर को हरा दिया। आपको सभी आइटम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।